जब भी आपका जानवर मिट्टी खाए, लोहे की या स्टील की चीज़ों पर मुंह मारे या अनयूजुअल चीज़ें जैसे थैली वगैरह इंजेस्ट करें, इसका मतलब क्या होता है? वेटनरी साइंस में इस कंडीशन को हम लोग क्या कहते हैं? माई सेल्फ डॉक्टर कमलेश राजपूत, हम लोग डिस्कस करने वाले हैं रिगार्डिंग पीका। एक ऐसी कंडीशन है जिसमें जानवर कुछ मिनरल्स की कमी की वजह से अनयूजुअल चीज़ों को खाना स्टार्ट कर देता है, जिसमें मिट्टी, थैली या स्टील या लोहे के जाले या बर्तन वगैरह होता है, उस पर मुंह मारता है। तो व्यूअर्स, जब भी जानवर आपका इस चीज में मुब्तला हो, इसका मतलब ये होता है कि कुछ मिनरल्स की कमी होती है, स्पेशली फॉस्फोरस। ये फॉस्फोरस की कमी क्यों जानवर में पेश आती है, उसके कुछ रीजंस हैं, वो हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। नंबर 1 पर डीवॉर्मिंग ना करना। डीवॉर्मिंग ना करेंगे तो जानवर के अंदर, पेट के अंदर कीड़े बढ़ जाते हैं। जो जो फॉस्फोरस ग़िज़ा के अंदर आप देते हो, उसकी कमी हो जाती है ब्लड के अंदर, तब जानवर अनयूजुअल हरकतें करता है। नंबर 2 पर ग़िज़ा के अंदर आप मिनरल मिक्सचर या साल्ट का इस्तेमाल नहीं करते हैं, तब भी ये मसले आपके किड्स में, लैम्स में, शीप, गोट और कैटल के अंदर ये मसले आपके लाजमी आएंगे। तो ग़िज़ा के अंदर ज़रूरी मिकदार के अंदर 10 से 15 ग्राम बकरी के लिए, दुम्बे के लिए और 50 से 60 ग्राम कैटल के लिए, बफेलो के लिए आपको लाजमी रेगुलर बेसिस पर उनके फीड के अंदर या नीम गर्म पानी के अंदर, सर्दियां हैं तो आपको मिक्सचर लाजमी देना चाहिए। इसके अलावा पिछले दौर में साल्ट के गट्टे आते थे, साल्ट ग्रिड जिसको बोलते थे, वो भी आप मेनेजेस के अंदर रख सकते हैं ताकि जानवर उस पर लिकिंग करता रहे, मुंह मारता रहे। तीसरा, आप नीम गर्म पानी के अंदर गुड़ और मीठी सोडा ये मिलाकर दे सकते हैं, उससे भी मिनरल्स की जो कमी हो रही है उसके जिस्म में, वो दूर हो सकती है। चौथा, प्रॉपर डीवर्मिंग शेड्यूल। जब बच्चे 1 माह के हो जाएं, डीवर्मिंग आपको स्टार्ट करनी है। फिर हर 3 से 4 महीने पे डीवर्मिंग आपको रिपीट करनी है, ड्रेंच के थ्रू भी और खाल के इंजेक्शन के थ्रू भी। अगर हमारा ये काम आपको पसंद आए तो लाजमी सब्सक्राइब कीजिएगा।